चॉको एप्पल किड्स। बर्ड्स नेम, चिड़ियों के नाम। ये है पिजन, PIGEON, पिजन। पिजन माने कबूतर। ये है आउल, आउल OWL, आउल। आउल माने उल्लू। यह है स्पैरो, SPARROW, स्पैरो। स्पैरो माने गौरैया। पीकॉक, ये है पीकॉक। पीकॉक माने मोर, PEACOCK, पीकॉक। पैरट, PARROT, पैरट। पैरट माने बच्चों तोता। ईगल, EAGLE, ईगल। ईगल माने गरुड़ या फिर चील। फ्लैमिंगो, FLAMINGO, फ्लैमिंगो। फ्लैमिंगो माने बच्चों राजहंस। ये है नाइट एंगल, NIGHTINGALE, नाइटिंगल। नाइटिंगल माने बुलबुल। वॉल्चर, ये है वॉल्चर। वॉल्चर माने गिद्ध, VULTURE, वॉल्चर। ये है क्रो, CROW, क्रो। क्रो माने कौवा। आई होप कि बच्चों आपने हमारे साथ जो सीखी है आज चिड़ियों के नाम, बर्ड्स नेम, वो आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगे। तो आगे भी इसी तरीके के वीडियो को देखने के लिए बने रहिए चॉको एप्पल किड्स चैनल पर। थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।